ड्रग्स कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया ने कफ सिरप को लेकर नई चेतावनी जारी की है। डीसीजीआई ने सभी राज्यों को चिट्ठी लिखकर अलर्ट किया है कि कफ सिरप में क्लोरफेनिरामीन मलियाइट और फेनिलीफ्रीन का इस्तेमाल किया जा रहा है। ये दो ऐसे केमिकल हैं जो 4 साल से छोटे बच्चों के लिए बेहद खतरनाक साबित हो सकते हैं। हालांकि इन दोनों दवाओं के कॉकटेल से तैयार किए गए सिरप या गोलियों का इस्तेमाल अक्सर कॉमन कोल्ड के लक्षणों के इलाज के लिए किया जाता रहा है। दुनिया भर में कफ सिरप से करीब 141 बच्चों की मौत के बाद डीसीजीआई ने ये वार्निंग जारी की है। साथ ही दवा कंपनियों को इन दवाओं के लेबल पर चेतावनी मेंशन करने के सख्त निर्देश दिए गए हैं।